घने जंगल के बीचों बीच पिंटू नदी के किनारे बैठा बांस चबा रहा था। बांस के टूटने की चटकती आवाजें शांति को और गहरा कर रही थी। अचानक झाड़ियों के पीछे से एक भारी हलचल हुई। शेरू बाघ बाहर निकला। उसकी दहाड़ से आसपास के पेड़ों की पत्तियां थरथरा उठी। शेरू ने पिंटू के ठीक सामने आकर अपना भारी पंजा जमीन पर जोर से पटका। मिट्टी के कण हवा में उड़ गए। शेरू ने दांत दिखाते हुए गुर्राकर कहा, यह मेरा इलाका है, यहाँ से दफा हो जाओ। पिंटू ने अपना बांस धीरे से नीचे रखा। उसने कोई हड़बड़ाहट नहीं दिखाई। उसने अपना सिर उठाया और सीधे शेरू की आंखों में देखा। पिंटू ने शांत स्वर में जवाब दिया, जंगल सबका है शेरू। हवा थम गई। शेरू के कान पीछे की ओर झुक गए और उसकी मांसपेशियां तन गईं। वह अपनी अगली हरकत के लिए तैयार था। पिंटू अपनी जगह से नहीं हिला। दोनों के बीच का फासला कम हो गया। शेरू के गले से एक और धीमी, खतरनाक गुर्राहट निकली। पिंटू ने अपनी नजरें नहीं हटाईं। वह स्थिर बैठा रहा। शेरू के शरीर की मांसपेशियां झपटने के लिए पूरी तरह तन चुकी थीं। वह पिंटू पर हमला करने के लिए आगे बढ़ा ही था कि अचानक उत्तर दिशा से एक काला धुएं का गुबार आसमान की ओर उठा। देखते ही देखते आग की लपटें पेड़ों की चोटियों को छूने लगीं। सूखी पत्तियों के जलने की चरचराहट पूरे जंगल में गूंज उठी। पक्षी अपने घोंसले छोड़कर आसमान में इधर उधर भागने लगे। जंगल में अफरा तफरी मच गई। शेरू, जो अपनी ताकत पर घमंड करता था, आग की इन लपटों को देखकर ठिठक गया। उसके कदम रुक गए। वह घबराहट में इधर उधर दौड़ने लगा, लेकिन हर रास्ता आग की दीवारों से घिरा था। गर्म हवा के थपेड़े उनके चेहरों को झुलसाने लगे। शेरू के गले से निकली गुर्राहट अब डर में बदल गई थी। वह एक जगह खड़ा होकर कांपने लगा। पिंटू ने तुरंत स्थिति को भांप लिया। उसने अपनी जगह से उठकर शेरू की ओर देखा और चिल्लाकर कहा, शेरू, मेरे पीछे आओ। पिंटू एक पुरानी सूखी हुई नदी की तलहटी की ओर तेजी से भागा। शेरू ने हिचकिचाते हुए आग की ओर देखते हुए पिंटू का पीछा करना शुरू किया। धुआं अब इतना घना हो चुका था कि आसपास का कुछ भी देखना असंभव था। पिंटू आगे बढ़ रहा था, लेकिन शेरू की सांसें उखड़ रही थीं। तभी एक जलता हुआ विशाल पेड़ अचानक उनकी राह में भरभरा कर गिर पड़ा। जमीन बुरी तरह कांप उठी। शेरू ने बचने के लिए पीछे की ओर छलांग लगाई, लेकिन उसका पैर एक नुकीले पत्थर से टकरा गया। वह अपना संतुलन खो बैठा और सीधे जमीन पर जा गिरा। उसके पंजे से खून रिसने लगा। शेरू ने उठने की कोशिश की, लेकिन दर्द ने उसे फिर से नीचे धकेल दिया। वह हांफते हुए जमीन पर पड़ा रहा। चारों तरफ से आग की लपटें और करीब आ रही थीं। शेरू ने अपनी आंखें बंद कर लीं। उसने हार मान ली थी। उसकी दहाड़ अब एक धीमी और दर्द भरी कराह में बदल चुकी थी। वह जानता था कि अब आगे बढ़ना उसके बस में नहीं है। मौत का साया उसके बिल्कुल ऊपर मंडरा रहा था। शेरू ने अपना सिर जमीन पर टिका दिया और पूरी तरह से स्थिर हो गया। वह अब हिलने की कोशिश भी नहीं कर रहा था। उसकी लाचारी जंगल की आग की गड़गड़ाहट में दब गई। शेरू ने अपनी नियति को स्वीकार कर लिया था। पिंटू ने पीछे मुड़कर देखा। शेरू को वहां पड़ा देख वह बिना एक पल गंवाए वापस लौटा। पिंटू ने अपने मजबूत हाथों से शेरू के शरीर को सहारा दिया और उसे ऊपर खींचने की कोशिश की। शेरू का वजन अधिक था और उसका पैर बुरी तरह जख्मी था, लेकिन पिंटू ने उसे कंधे से लगा लिया। उसने शेरू को घसीटते हुए आगे बढ़ाया। हर कदम पर शेरू दर्द से कराह रहा था, लेकिन पिंटू ने उसे रुकने नहीं दिया। वे एक संकरी गुफा के मुहाने पर पहुंचे। गुफा के अंदर का तापमान बाहर की तुलना में काफी कम था। पिंटू ने शेरू को अंदर धकेला। गुफा की छत से धूल और छोटे पत्थर गिर रहे थे, लेकिन वे रुकने के बजाय रेंगते हुए आगे बढ़ते रहे। पिंटू ने शेरू का हाथ कसकर थामे रखा। कुछ ही पलों बाद गुफा का दूसरा सिरा दिखाई दिया। वे लड़खड़ाते हुए बाहर निकले। नदी की ठंडी हवा सीधे उनके चेहरों से टकराई। पिंटू ने शेरू को सुरक्षित जमीन पर लिटाया और खुद भी उसके पास हांफते हुए बैठ गया। सामने का पूरा जंगल धू धू कर जल रहा था। शेरू ने अपनी नजरें झुकाईं। उसने पिंटू की ओर देखा, जिसके शरीर पर राख जमी थी। शेरू ने धीमी आवाज में कहा, मैंने तुम्हें कमजोर समझा, पर तुमने आज मेरी जान बचाई। पिंटू ने नदी का ठंडा पानी अपने हाथों में लिया और शेरू के जख्मी पंजे पर छिड़का। पानी की ठंडक से शेरू की कराह कम हुई। पिंटू बोला, ताकत दहाड़ने में नहीं, सही समय पर सही निर्णय लेने में है। कुछ दिन बीते। आग बुझ गई। शेरू ने अब अपनी ताकत का रुख बदल दिया। वह अपने पंजों से मिट्टी खोदता, नए बीज बोता और जानवरों के लिए आश्रय बनाता। वह जंगल का रक्षक बन गया। पिंटू उसके साथ कदम से कदम मिलाकर चलता रहा। दोनों ने मिलकर उस राख के ढेर को फिर से हरा भरा बना दिया।
जंगल की शांति लौट आई थी।